हेलो दोस्तों, मैं आपको सिखाऊंगा कि आप आईफोन में आप अपनी मनपसंद रिंगटोन्स कैसे ऐड कर सकते हैं विदाउट एनी सॉफ्टवेयर। पहले तो आपने अपने लैपटॉप या फिर अपने डेस्कटॉप पे आईट्यून्स इंस्टॉल कर लें, जो कोई भी लेटेस्ट वर्जन होगा, और इसको चेक कर लें कि लेटेस्ट वर्जन है या नहीं। फिर उसके बाद आप जो सॉन्ग्स आपने डाउनलोड किए हैं या फिर कोई भी एक रिंगटोन हो गई जो आपने डाउनलोड की हुई है, वहाँ पे जाएं। जैसे कि मैंने ये डाउनलोड की हुई है, ये साथिया वाली रिंगटोन। फिर मैंने इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया, कहाँ पे, आईट्यून के सॉन्ग्स पे। फिर उस पर राइट क्लिक, फाइल, कन्वर्ट, क्रिएट ACC वर्जन। तो ये ACC वर्जन क्रिएट हो गया। फिर इसको राइट क्लिक करना है, शो इन फोल्डर पे जाना है, यहाँ पे आ गया ACC वर्जन। फिर आपने इसको रीनेम करना है। रीनेम करके बस आपने चेंज करना है, सब ऑप्शन सेम रहने दें। लास्ट का ए जो है, ए, उसको हटा के आप आर कर दें। फिर उसको सेव कर दें। फिर उसके बाद ये ACC वर्जन वाले पे डबल क्लिक करें। ये पूछेगा रीलोकेट, तो इसको लोकेट कहाँ पे है, लोकेशन पूछेगा। फिर वहाँ पे क्लिक करें। फिर ये आपकी आर वाली, ये चेक करें ज़रूर, क्योंकि ए वाली भी हो सकती है। ए वाले पे नहीं जाएं, ए वाली पे जाएंगे तो ऐड नहीं करेगा। फिर आपने आर वाली पे, ये ऐड हो गई। फिर आपका आईफोन कनेक्टेड है, इसको कनेक्ट करें, क्लिक करें आईफोन पे। फिर आपने उसी फोल्डर से आपने ये वाली फाइल को ना, यहाँ पे जाएं, ट्यून्स में जाके फिर वो वाली फाइल यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दें। तो ये ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद आपके आईफोन में सॉफ्टवेयर आ जाएगी, ट्यून आ जाएगी। जैसे कि मैं यहाँ पे भी प्ले करके दिखा रहा हूँ। फिर उसके बाद मैं अपने आईफोन पे प्ले करके दिखाता हूँ आपको। तो ये रहा कैसे आईफोन में आईट्यून्स, या फिर कोई भी आपको आईफोन रिलेटेड क्वेश्चंस हैं तो प्लीज़ कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।